अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में वावल्स किए थे, आज हम उन 5 शॉर्ट वावल्स के जो साउंड्स हैं उनसे हम लोग वर्ड्स कंस्ट्रक्ट करेंगे। अब मैं जो वर्ड्स आपके सामने कंस्ट्रक्ट कर रही हूँ इनको हम CVC वर्ड्स कहते हैं, कॉन्सोनेंट वावल कॉन्सोनेंट वर्ड्स। इफ़ यू कैन सी कि इनके बिगिनिंग में कॉन्सोनेंट का लेटर कॉन्सोनेंट होता है एंड देन वावल एंड देन अगेन कॉन्सोनेंट। सो बेसिकली ये बिगिनिंग वर्ड्स होते हैं जो बच्चों को हेल्प करते हैं कि वो फोनिक्स के थ्रू इनको कंस्ट्रक्ट कर सकें। ऑलराइट, सो आज हम करेंगे ए यानी कि ए की शॉर्ट वावल ए। So as you can see कि we have created these puzzles kind of prints. So you can ask them कि what is the sound of B? It's b at. जैसे जैसे आपसे क्लोजर लाते जाएंगे बच्चे, जो गैप है, जो स्पेस है अपने बोलने में भी इसको भी कम करेंगे। at, bat. So it's bat. at, it's bat. इसी तरह I have created puzzles for sat, rat, bat, fat, then it's cat. So it's a complete at family जो वो इस puzzles के through कर सकते हैं। Then you can use these wooden blocks और आपके पास घर में दूसरे blocks हों। So इसके basically all sides पे alphabets लिखे हुए हैं, so you can ask them to create b at. So it's b at bat. Alright. So what if I say you want to create cat? So what will they do? वो इसको replace करेंगे and then they'll try to find where is C. We have other blocks जहाँ से वो letter C को find out करेंगे and then they will write at. Okay. So you can use these also. Moreover, again you can use these letter as I told you. So it's like at, hat. Alright. Moving on to the next one, it's b at, bat, r at. As you can see, it's rat. Very good. K at, cat, at, fat, at, sat, and then I think it's first there. So it's at, mat. इस तरह से they can complete the family for the at and then you can use this mat. आप इस mat में देखिए, it's just not the at family but a जहाँ भी middle में a sound short vowel के बना रहा है, so उन्होंने इस तरह से दिया हुआ। So for example it's an, so it will be, आप इस तरह से place करेंगे तो it's ran, and then it's an, so you can place wan. I don't have it right now, so its next is an, so you can say man. Other one is an, so it's going to be fan. Then it's going to be an, so I don't have it, so I'm going to use letter B as a P right now, so it's going to be an, pan. अब अगर आप phonics आपने ठीक तरीके से नहीं करवाए हुए हैं, so अगर आप ये first letter देखें, so it's going to be, अगर आप बोल रहे हैं fan is not the right word, so इसलिए हम correct phonics use करेंगे fan. इसी तरह अगर आप man के लिए देखें, अगर आप नहीं use करेंगे, use करेंगे, so it's gonna be man. So it's also gonna be the wrong pronunciation. So इस तरह से ये complete mat है a, sound a का. Moving on to the next worksheet. इस वर्कशीट में बच्चों ने यहाँ से लेटर्स को कट करना है. फॉर एग्जाम्पल इट्स map. So where is map? They'll find out and then they'll paste it here and they'll write the complete word. It's map. The other mat, again, it's at and it's add and am mat. Okay? इसी तरह ये CVC वर्ड्स हैं जैसे मैंने आपको बताया है अभी. आप ये भी मेरे से ले सकते हैं. CVC वर्ड्स कहते हैं कॉन्सोनेंट, वावल एंड कॉन्सोनेंट्स को. सो इनके पास बेसिकली कम्प्लीटली सेट इट्स ban, tan, can, fan, man, pan, wan, ran, hat, rat, mat, bat, had, dad. आप बेसिकली बच्चों को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करवा सकते हैं. इसी तरह से आप बच्चों को कह सकते हैं व्हाट इज द साउंड ऑफ at, hat. Sorry, it's ham. Okay, so here we go. ये एक तरह की एक्टिविटीज़ हैं. आई हैव मोर वर्कशीट्स. ये CVC की है सब और ये ए से रिलेटेड है. इसमें भी आप देखें इट्स
man, an, fan, an, van, tan. ये वर्ड्स कंस्ट्रक्ट हो गए. ये सारी वर्कशीट्स हैं जो आप बच्चों को करवा सकते हैं. दैट विल एक्चुअली हेल्प देम इन रीडिंग, और ये इजीली कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं. उसके अलावा आई वांटेड टू शेयर कि ये मेरे पास दोनों प्रिंट्स अवेलेबल हैं, पोस्टर्स के, अल्फ़ाबेट्स के भी और वावल्स के भी. उसमें से आज हमने बेसिकली इनकी शॉर्ट वावल साउंड की हैं. इट्स A, E, I, O, U. ऑलराइट, सो इनकी हमने आज साउंड्स की हैं. मूविंग ऑन टू द लास्ट वन, इट्स अ प्लेफुल टॉय अगेन, जैसे मैंने आपको बताया था. एज यू कैन सी दिस वन है. इसमें इस तरह से वो कार्ड्स दिए हुए हैं जो आप यहाँ पे प्लेस करेंगे. फॉर एग्जाम्पल आई एम प्लेसिंग ब एट बैट. इसकी यहाँ पे एक स्लॉट है, आई एम सॉरी. एंड देन बच्चे क्या करेंगे, दे विल प्लेस द लेटर अकॉर्डिंग टू द जो व्हाटएवर द रिटन. इट्स ब, एंड देन दे लुक फॉर द ए, एंड देन दे लुक फॉर लेटर टी. और इस तरह से एक्चुअली दे विल बी थिंकिंग अबाउट इट. So I'm not able to find T. Where is it? I think we'll have to look. We have more here. So here we are. So here it is. It's T. Sorry, I'm just putting it the other way around. इसको above होना चाहिए था. It's T. It's A and it's B. So it's B at bat. All right. It looks really, फन एक्टिविटी. आई हैव अनदर कार्ड. जैसे ही आप कार्ड को रिप्लेस करेंगे, इट्स ऐप. बच्चों को पता चल जाएगा कि हम लोगों ने लेटर ए को उसकी जगह से नहीं छेड़ना. एंड दे लुक फॉर द लेटर एम एंड पी. सो विल लुक फॉर द लेटर एम एंड पी एंड विल फाइंड. सो इट्स पी. विल इट पुट इट हेयर, p. And now we'll look for m. Here it is. It's m. So it's app, map, map. आपने फ नहीं करना, फ म ऐप नहीं है, it's map. So आप ये एक्टिविटी भी यूज़ कर सकते हैं. So I think we are done with today's lesson. It was about CBC words, a, short vowel and its family, complete family. मैंने आपके साथ सारे चार्ट शेयर कर दिए. If you want them, you can ask me. Thank you.